नमस्कार दोस्तों, बिहार एसएससी के द्वारा फिजिकल पोस्ट के लिए शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट की सूची कल ही जारी कर दी गई थी। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को जानकारी देने वाले हैं कि आपका फिजिकल टेस्ट कब से होंगे, टाइपिंग टेस्ट के लिए शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट की सूची कब जारी की जाएगी, आपका टाइपिंग टेस्ट कब होंगे, सारी जानकारी देंगे इस वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए जारी हुई मेगा सूची। बीएसएससी ने परीक्षा के लिए विभागों को भेज दी सूची। बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा को अंतिम रूप देने की कवायद तेजी से चल रही है। मेंस परीक्षा में सफल उम्मीदवार की मेगा सूची तैयार कर शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए आयोग की ओर से पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग एवं पुलिस विभाग को मेगा सूची भेज दी गई है। आयोग की ओर से प्रथम इंटर स्तरीय के तहत 12,140 पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया की जा रही है। इसमें पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग में वनरक्षी के 693 पद, पुलिस विभाग में 87 पदों पर आंसू सहायक अवर निरीक्षक, टंकन सहायक अवर निरीक्षक के 78 पद सहित पुलिस विभाग में 3 विभिन्न पदों पर नियुक्ति होनी है। इन 4 पदों की नियुक्ति के लिए केवल शारीरिक दक्षता परीक्षा आयोजित होनी है। आयोग की ओर से इनकी मेगा सूची तैयार कर संबंधित विभागों को भेजी गई है। इसके तहत पर्यावरण एवं जलवायु विभाग को 3465 अभ्यर्थियों की मेगा सूची भेजी गई है, जबकि पुलिस विभाग के विभिन्न पदों के लिए होने वाली शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए आयोग की ओर से 1430 अभ्यर्थियों की मेगा सूची भेजी गई है। आयोग के सचिव ओम प्रकाश पाल ने बताया कि मेगा सूची के अनुसार शारीरिक दक्षता परीक्षा लेने के लिए पूरी सूची संबंधित विभागों को भेजी गई है। अब उनके द्वारा शारीरिक दक्षता परीक्षा लेने की कवायद होगी। 15 अप्रैल के आसपास होगी टाइपिंग परीक्षा। आयोग की ओर से प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा की मेंस परीक्षा में सफल सभी अभ्यर्थियों की टाइपिंग टेस्ट 15 अप्रैल के आसपास होने की उम्मीद है। आयोग की ओर से टाइपिंग सेंटर की तलाश की जा रही है। सेंटर का चयन होते ही सभी अभ्यर्थियों को सूचना दी जाएगी। आयोग के सचिव ने बताया कि सभी टाइपिंग विकल्प देने वाले अभ्यर्थियों की टाइपिंग परीक्षा ली जाएगी। टाइपिंग परीक्षा लेने के बाद मेगा सूची तैयार की जाएगी। इसके बाद आयोग अभ्यर्थियों को उनकी रैंक के अनुसार पद आवंटित करेगा। तो फिजिकल के लिए लगभग 4900 कैंडिडेट का चयन किया गया है। आपका फिजिकल अप्रैल के लास्ट में हो सकता है। अप्रैल के लास्ट में आपका फिजिकल टेस्ट लिया जा सकता है। अगर टाइपिंग टेस्ट की बात करें तो आयोग का कहना है कि 15 अप्रैल के आसपास आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा, लेकिन टाइपिंग पोस्ट के लिए अभी शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट की सूची जारी नहीं की गई है। अगर बात करें टाइपिंग के लिए शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट की सूची कब तक जारी की जाएगी, तो आपका 10 अप्रैल से पहले शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट की सूची जारी कर दी जाएगी। टाइपिंग के लिए शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट की सूची 10 अप्रैल से पहले जारी कर दी जाएगी। जितने भी कैंडिडेट का फिजिकल टेस्ट के लिए सिलेक्शन हुआ है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें कि आपके कितने अंक आ रहे थे और आप किस कैटेगरी से हैं, जिससे कि हम एक कट ऑफ का वीडियो बना सकें। तो बिहार एसएससी से जुड़ी जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।